क्या आपके फ़ोन में भी आ रहा है इमरजेंसी अलर्ट मैसेज? तो फिर ओके करने से पहले आप जान ले इसके पीछे का आखिर क्या है मतलब। बता दें कि भारत सरकार इस समय एक अलर्ट सिस्टम की टेस्टिंग कर रही है और इसी को परखने के लिए लोगों को मैसेज सेंड किया जा रहा है। लेकिन आपको घबराने की जरूरत नहीं है। इस इमरजेंसी अलर्ट सिस्टम में आपको मोबाइल पर पॉपअप या फिर बीप की आवाज के साथ मैसेज में उस आपात स्थिति के बारे में जानकारी मिलेगी। ये अलर्ट सिस्टम सरकार और दूरसंचार विभाग ने मिलकर तैयार किया है, जिसमें मोबाइल यूजर्स को आगामी प्राकृतिक आपदा या आपात स्थिति के बारे में सूचित किया जा सकेगा और सरकार इसे सिस्टम के मदद से किसी भी सूचना को पूरे देश में एक साथ प्रसारित करेगी।